भाई मडगार्ड खुलवा दिया है गाड़ी का, पूरी गाड़ी खोल दिए खोलते खोलते पूरी खोल दिए। अस्सलाम वालेकुम, हेलो एवरीवन। तो भाई लोग कैसे हैं आप लोग? वेलकम बैक टू आवर व्लॉग। तो भाई बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा है। फाइनली आज हम लोग जा रहे हैं हमारी बाइक को लेकर राउंड पर। भाई भी आज हमारे साथ है। और दूसरा काम आज हम करने वाले हैं बड़ा हैवी किस्म का। ये देख रहे हो ये खटारा जो मैं चलाता रहता था, लेकिन आज इसको करेंगे हम फुल रीस्टोर। झूठ बोल रहा है। 0 to 100 सब कुछ इसका चेंज होगा। तो चलो तुम लोगों को दिखाता हूँ कैसे कहाँ से चेंज करवाते हैं। ये भी गाड़ी भाई की है, ये भी भाई की है, वो आपके भाई की यानी मेरी है। तो ये सारी हमारे मिक्स में है। बाकी ये इसको हम फुल रिस्टोर करने वाले हैं। तो देखते हैं कि कैसे होती है, कहाँ से होती है। चलो तुम लोगों से मिलता हूँ वहाँ पहुँचकर, और बीच में क्या होता है वो तुम लोग एंजॉय करो। A few moments later. तो भाई गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही और इसका कार्बोरेटर खोल दिया है। अच्छा देख रहे हो, अब इसके पता नहीं मसला पेट्रोल पंप में है कि कार्बोरेटर में है, पहले तो वो देखना है। भाई यहाँ पर पेट्रोल पंप भी खोल दिया है भाई ने। सही है, इसमें कचरा नहीं है। ये क्या है? ये क्या है? वो तेरी खैर, वो देख, देखो ये क्या है, दिखाओ। देख रहे वो हो? तेरी खैर होए, कचरा देखो भाई। तो पेट्रोल तो सही आ रहा था नीचे, कचरा किस चीज का है ये? किस चीज़ का है? मैं नहीं दिखाऊंगा। टैंक में से गया होगा ना। One hour later. तो भाई गाड़ी जो है फाइनली स्टार्ट हो चुकी है हमारी। अब गाड़ी स्टार्ट है और आपका भाई यहाँ पर वेट कर रहा है। भाई क्या सामने खड़ा, भाई को काम है। तो जैसे वो काम निपटा वगैरह आएगा तो फिर हम आगे बढ़ते हैं। मैं पहुँचता हूँ तुम लोगों से आगे कुछ शॉट्स लेने के बाद। भाई बड़ा बहुत रास्ता बहुत दूर है यार, यहाँ से हमें गाड़ियाँ लेके जानी है, बहुत मुश्किल है। लेकिन स्टार्ट हो गई, ये अच्छी बात है हमारे लिए। बात तो सही है। स्टार्ट ना होती ना तो फिर बंदा मसला होता, लेकिन अब स्टार्ट है गाड़ी। A few moments later. गाड़ी हमने लगा दी है मिस्त्री के पास और इसकी टैंकी शैंकी है बिल्कुल फुल। और अभी हम चेक करेंगे कि भाई 1 minute later. तो भाई ये हमारी गाड़ी का उस्ताद आ चुका है। बनाएगा ये बनाएगा हमारी ये वाली गाड़ी, तो ये ना, और ये उस्ताद बनाएगा ये वाली गाड़ी। मैंने इसको दवाई दिलाई थी। A few moments later. तो भाई हमारी गाड़ी के लिए हमने ये सारी टैंकियाँ देखी हैं अभी बताया नहीं है। और अब ये वाली टैंकी हमने चूज़ की है। सही है ना भाई? अब इस पर मोनोग्राम लगवाते हैं, फिर निकलते हैं भाई। टैंकी चाहिए फाइबर में, मोनोग्राम। ये है इस गाड़ी में। अब हम ये टैंकी लगवा रहे हैं, इसमें मोनोग्राम लगवाते हैं। ये लेटेस्ट मॉडल की है, अभी 3D की चल रही है गाड़ी भी। अपनी 3D है पहले वाले से। नहीं कितनी चलती है अंदाजा कराची में? चलो भाई चलो, हम लोग मिलता हूँ बाकी सामान लेकर। लोगो लगवाई। A few moments later. तो भाई गाड़ी का सारा सामान ले आए हैं। सुल्तान को सामान रगड़ के खड़ा किया हुआ है। ये सामान हम लोग ले आने के बाद उस पर लगाएंगे। 1 minute later. गाड़ी जो है हमने लगा दी है मिस्त्री के पास और गाड़ी का काम चल रहा है। और अभी हम खाने आए चाट। देवी भाई भी हमारे साथ हैं, सारा सामान ले लिया है। और ये भाई A few moments later. भाई मडगार्ड खुलवा दिया है गाड़ी का, पूरी गाड़ी खोल दी है खोलते खोलते पूरी खोल दी है। गाड़ी के दोनों जंप भी खुल गए हैं भाई लोग। भाई ये सारा सामान गाड़ी का पड़ा हुआ है और गाड़ी की हालत कुछ ऐसी लगी पड़ी है, अभी तक फिट नहीं हुई। अभी इसके ग्लासेस और ये सब चेंज हो रहे हैं। ये भी हम लोग ले आए हैं नए वाले। तो इसको लगने के बाद मैं तुम लोगों का दिखाता हूँ, इसका कुछ लुक थोड़ा कुछ आगे बढ़े तो फिर दिखाता हूँ। भाई देखो रबड़ खोलने में मेहनत चल रही है, खुल रहा नहीं है।
ये व्लॉग बना रहा है। ये व्लॉग बन रहा है और ये उस्ताद गाड़ी बना रहा है। क्या कर रहे हैं यार तू? तो मजाक है क्या? और यहाँ पर अपना भाई बैठा हुआ है और ये सैफी भाई, और गाड़ी की अभी तक भाई रबड़ नहीं निकल रहा। देखो ये होती है। A few moments later. भाई इसने वायरिंग की है उल्टी, लाइट ऊपर बंद हो जाती है, नीचे चल जाती है। तू समझा? हाँ। नहीं तू समझा नहीं। मतलब 220 की फिटिंग चल रही है इधर। ये लाइट लगवाई है हमने भाई, लाइट अच्छी है। सही है भाई, सही है। उस्ताद ने अच्छा काम किया है, उल्टा काम किया है। अच्छा हमको सिखा रिया है। ये ऊपर बंद हो गई। अबे बिलू बाद में जले, पहले बोल रहे हैं बिलू बाद में जले। बिलू बाद में जले। पहले एक बटन में वाइट वाले और ये जले। बिलू तो पार्किंग है ना। बड़ा उस्ताद छोटे को समझाते हुए। बिलू है ना, पार्किंग बीच आ गई, ये पार्किंग आ गई, ये ऊपर वाइट आ गई, ये नीचे बंद हो गई। और कुछ अब ये इंडिकेटर आ गए तेरे कहाँ? ये रे कहाँ है इंडिकेटर, कहाँ है? वो चूना लगा दिया। चार कहाँ थे? 600 का तो आ ही हो गया। इंडिकेटर तो आया नहीं भाई। 150 का फिल्टर हो गया, 200-250 का ये होगा, 350। ये जेनियर लिया है ना तुमने, ये जान छूट गई लेकिन हमसे ब्रेक है चलेगा ये भी तो ओरिजिनली था। एक ब्रेक चाइना है ना, ये होता है। चेंज कर दे, तोड़ दे तो हमारे से भाई, चेंज कर दे, तोड़ो इसको। अब वायरिंग चल रही नहीं है और अब ये इधर आके जोर लगाएगा CDI पर। अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है। करंट नहीं बना रहा, बैटरी भी नहीं डाली है, वायरिंग भी सारी नहीं डाली है इसके कहने पे, और अब आखिर में बोलेगा कि तार नहीं मिल रही। भाई पूरी गाड़ी जो है देख रहे हो, पूरी गाड़ी अभी ऐसी यस होगी कि तुम लोग देख कर बोलोगे अबे ये क्या कर दिया, ये क्या कर दिया। गाड़ी का काम ख़त्म नहीं हो रहा, इसकी वजह से देखो भाई सैफी भाई खुद भी जाके लग गया है काम पर थोड़ा बहुत। भाई ने बोला कि यार काम होना चाहिए, जल्दी जल्दी हो तो हमें रात गई है वैसे, और ये काम इस पर चल रहा है। नए टंकी टूल सब कुछ हम लोग ले आए हैं, सामान सारा इसका पड़ा हुआ, बस फिट करने की देर है, लेकिन फिटिंग में भी काफ़ी ज़्यादा टाइम लग रहा है। अगला हिस्सा तकरीबन फिट हो चुका है, बाकी पीछे की रहती है। जैसे ही हो जाए मैं तुम लोगों को फिर अपडेट देता रहता हूँ तुम लोग। तो भाई रोशनी आ चुकी है और रोशनी के साथ साथ गाड़ी के साइड कवर्स भी आ ही चुके हैं, देख रहे हो भाई कैसा ज़बरदस्त लुक दे रही है गाड़ी। अभी फुल फिट होगी, उसके बाद सर्विस होगी तो फिर गाड़ी लगेगी। 1 hour later. भाई गाड़ी लगभग पूरी फिट हो चुकी है। ये जैसे टैंक की पे मीटर, इंडिकेटर सब कुछ लग चुका है, बैक लाइट सब कुछ, तकरीबन सीट का ये कवर बनाया है, बाकी इसका रहता है साइड कवर, वो लग जाए और फिर देखते हैं कि इसकी ट्यूनिंग वगैरह होती है या नहीं। अपनी कारीगरी मदो ना तो करें उस्ताद करें। वैसे ही हो भाई। तो भाई ये गाड़ी हमारी कंप्लीट फिट होने वाली है और इस गाड़ी का काम भी शुरू हो चुका है रात में। क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है। और उस्ताद जमाल अभी काम करते हुए ये चीज़ सीट खोल दिए, अब बस गाड़ी खुलेगी, बंद नहीं होगी। और हम सोच रहे हैं कि जमाल भाई से ये सनन सर भाई करें। जमाल भाई से बाय नहीं करते, ले लेते हैं, बस उठा लेते हैं। ये सब मस्त प्लान है।
साइलेंसर हम जमाल भाई के लेंगे। अबे कौन सी आयल आ गया है। कौन सी खत्म गाड़ी का है ये? इसके पंचर ढीले हुए हैं। बेकार है बेकार, गाड़ी गिरी थी शायद तभी ये कोई चोट वोट आई है। हाँ दू 500। हाँ भाई 500 नहीं फिर कितने? 3500। आयल है ना, आयल है 40 साल चौक है, मोहब्बत में 1000 बोल 3500। अच्छा 1250 लग गए। 1280। 1280 में भाई हो गया। चलो भाई देखते हैं। A few moments later. तो भाई उस्ताद बोल रहा है गाड़ी हो जाएगी 1 घंटे में रेडी, है ना? 1 घंटे में। और भाई बैठा हुआ है इंतजार में कि ये 1 घंटे में लेकर जाएगा, लेकिन होगा नहीं है। एहे रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। नहीं सुके मैं भी इधर ही हूँ, देखते हैं कितना टाइम लगेगा। सब जगह चाइना ही चल रही है, हम समझ रहे हैं हमारी जापानी है। मैं नहीं मानता। हाँ 1 minute later. भाई यहाँ पर इसके चार्जर की वायरिंग ढूंढ ली उस्ताद ने कामयाबी के साथ। और हालत देखो, गाड़ी को बारिशों में फुल चलाया है हमने, इसकी वजह से गाड़ी की ऐसी हालत हुई है। कार को भी डुबो दिया, बाइक को भी डुबो दिया, अब इसका बाईपास हो रहा है। डायरेक्ट करेंगे इसको। डायरेक्ट नहीं करो, ग्रिप पर चलाओ इसको, वीआईपी करके फ्यूज वाला सिस्टम, फ्यूज करते हैं, ग्रिप वाला करते हैं ब्रिज। इसको इधर से निकाल ताकि आसानी हो देखने में। हाँ भाई ऐसे देखो भाई, इसकी देख रहे हो फुल हालत टाइट हुई पड़ी है, बैटरी चार्ज होगी कैसे? और ये ग्रिप की दूसरी साइड, गाड़ी की हालत पहले सही थी भाई, सारी साफ़ करवाई थी, देख रहे हो सारी बारिशों में हुई है, भगाई है फुल सेफ्टी के साथ भाई अपनी। और सेफ्टी भाई के काम देखो। हेलो तो भाई गाड़ी की वायरिंग हो चुकी है लगभग पूरी। करंट पे बड़ी मत्था मारी दो उस्तादों के। देखो दर्द कर रही है, 2 दिन से मेडिसिन ले ली, फिर भी ये गाड़ी के पीछे लगे हुए हम। इसको बोलते हैं बाइक का क्रेश। क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है। हाँ बाइक का क्रेज। हम यूट्यूब वाले नहीं हैं, हम हैं बाइक वाले। बाइक वाला है भाई ये वाला, ये बाइक वाला, ये बाइक वाला। मिस्त्री भी हंस रहा है, बोलता है इतने ख्वार हो, हम तो ख्वार हैं बनाने के लिए बैठे हैं, तुम हमसे ज़बरदस्ती डबल ख्वार। भाई शौक का कोई मोल नहीं है, ऐसे बोल मेरे मुँह से बात समझ में आए। हाँ बारी इसी काम के लिए हो रही है। तकरीबन 2:30 बज रहे हैं, 2:30। ठीक है 2:30 बजे आप देखो। 2:30 रात के बज रहे हैं, सुबह 2:30 बजे हम आए थे। हाँ 12 घंटे हो चुके हैं। अरे घर को ही क्या हो रहा है, अभी हमारी छोटी गाड़ी उसने गिरा दी। आयल तो है ही नहीं, क्या निकालना है? एवोलिन डाल जो अभी निकाला ना, डुगाड़ी कंप्लीट रिस्टोर की है भाई वो गाड़ी। जल्दी कर, 16 लोग देखें बैठने के लिए बैठे हुए। यार तेरी चाय पाए बन गया, तेरी चाय उसका पाए बन गया भाई। जब तक ये गाड़ी बन जाए मैं तुम लोगों से मिलता हूँ उसको पूरा फिट करने के बाद। 1 minute later. वेरी गुड हो गया, वेरी गुड भाई। वो पड़ा अपना पेट्रोल जिस पर ये भी चलेगी। और ये है जमाल भाई, ये जमाल भाई की मुस्कुराहट है। इसकी दुकान है भाई, इसको कम नहीं समझना, इसके पास क्राउन है, इसके पास टोयोटा क्राउन है। इसको ऐसे नहीं समझना ये तेरी हुई से। हाँ हाँ भाई हाँ बिल्कुल सही। सेंड करूँगा इस व्लॉग की। हाँ तो आगे अपनी तरफ लाइक करें, फॉलो करें, और क्या करते हैं, सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करें। हाँ भाई गाड़ी बन रही है, ओके हो गई है। उस्ताद ने मेहनत की है, हल्की फुल्की, इस पर बहुत ज़्यादा वाली हल्की फुल्की मेहनत की है।
और गाड़ी हमारी अब फाइनली ये स्टार्ट हो चुकी है, ओके भी हो चुकी है माशाल्लाह। अभी हम इसको ड्राइव करके जाएंगे और जिसकी है उसको 70 पर बिठा के जाएंगे, फिर आएगा मज़ा। वो खुद उधर बैठा है। One minute later. ये तो भाई गाड़ी का फाइनल लुक अब सर्विस होने के बाद ही दिखाएंगे। बाकी फ़िलहाल फिट हो चुकी है, पूरी फिट हो चुकी है। अब हम यहाँ से निकल रहे हैं, आगे मिलकर तुम लोगों को मिलता हूँ 2000 years later. भाई उसके बाद हम लोग आ गए थे घर और गाड़ी की कुछ फाइनल लुक थी ये, जो तुम लोग देख सकते हो। ये कपड़ा ख़राब है, इसको मैं हटा देता हूँ। बाकी अब गाड़ी हो चुकी है माशाल्लाह बेहतरीन कंडीशन में, है ना भाई? तो अब देखते हैं कि इस गाड़ी का क्या करना है। इसके बाद अब इसकी रिस्टोरेशन भी हम स्टार्ट करेंगे और फिर इसकी इसी तरीके से सारी गाड़ियाँ बनाएंगे। तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओके, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।